हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में आपका। फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं जो आप कपड़े पहनते हैं उन्हें फैक्ट्री में ही बनाया जाता है। फ्रेंड्स, इन कपड़ों को अलग अलग मशीनों व अलग अलग प्रोसेस से बनाया जाता है। फ्रेंड्स, आपके काम आने वाली टी शर्ट को भी इन्हीं फैक्ट्री में बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इन टी शर्ट को फैक्ट्री में किस तरह से बनाया जाता है तो उसी की पूरी प्रोसेस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी इंस्टाग्राम आईडी को जरूर फॉलो कर लेना, जहां मैं आपको हर तरह की अपडेट देता रहूंगा। तो चलिए दोस्तों, फिर आज की वीडियो में स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, टी शर्ट बनाने के लिए सबसे पहले खेतों में से कॉटन को काटा जाता है। उसके बाद इस कॉटन से मशीनों द्वारा धागे को तैयार किया जाता है। फिर उसके बाद इन सभी धागों को एक साथ मिलाकर टी शर्ट के लिए कपड़ा तैयार कर लिया जाता है। उसके बाद इस कपड़े को मशीनों द्वारा धोया व डाई किया जाता है। अब इसके बाद इस टी शर्ट वाले कपड़े की कटिंग की जाती है।
अब फ्रेंड्स इन टी शर्ट के ऊपर डिजाइन को प्रिंट करने के लिए कंप्यूटर की सहायता से डिजाइन को तैयार किया जाता है। फिर इस डिजाइन को मशीनों द्वारा टी शर्ट पर प्रिंट किया जाता है। उसके बाद इन सभी टी शर्ट को मशीनों की सहायता से फोल्ड करके पैक कर दिया जाता है। फ्रेंड्स इस तरह से कई सारी टी शर्ट फैक्ट्री में एक ही समय पर तैयार कर ली जाती हैं और इस तरह से हमारी टी शर्ट बनाने की पूरी प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है। तो दोस्तों आज की यह पूरी प्रोसेस आपको कैसी लगी हमें नीचे कमेंट में जरूर बताना और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और सभी जगह शेयर कर देना। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और साथ ही हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना। और दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।